ब्रेकिंग न्यूज, आयुर्वेद का चमत्कार। क्या आप भी अस्थमा, एलर्जी, खांसी, नजला, जुकाम, बलगम से परेशान हैं? तो आज ही मंगाइए आस्था केसरी। ये 100% नेचुरल और आयुर्वेदिक है। इसमें वसाका, मुलेठी, हल्दी, काली मिर्च तथा तुलसी का मिश्रण है, जो कि इसे पूर्ण रूप से नेचुरल बनाता है। तो आज ही मंगाइए आस्था केसरी और अपनी जिंदगी करें और भी आसान। आस्था केसरी, अच्छी सांस का वादा।